मीठा छोड़ो नहीं तो सर्दी पकड़ लेगी। दोस्तों, सर्दी खांसी में अगर आप भी मिठाई खा रहे हैं तो ज़रा रुकिए। आपका फेवरेट गुलाब जामुन या बर्फ़ी आपकी सर्दी को और बढ़ा रहा है। एक रिपोर्ट के अनुसार ज़्यादा शुगर खाने से आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है और शरीर की इन्फ्लेमेशन बढ़ती है। मतलब जितनी ज़्यादा मिठाई उतनी ज़्यादा खांसी जुकाम। तो अगली बार जब खांसी आए मिठाई नहीं, गर्म सूप या अदरक वाली चाय को अपनाइए। थोड़ी सावधानी, थोड़ी हेल्दी चॉइस और सर्दी खांसी को बाय बाय कहिए। अगर आप कुछ भूले तो नहीं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और हेल्थ टिप्स के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलें।